नमस्कार दोस्तों, मैं अनस जामरे आपके पास फिर से एक नए रिजल्ट के साथ में आपके साथ आया हूँ। रॉकिंग रेनाटस। मैं टेडुआ गांव में हूँ और एक रेनाटस नोवा प्रोडक्ट का शानदार रिजल्ट आपके पास शेयर कर रहा हूँ। आप ध्यान से सुनिए और ध्यान से समझिए। नमस्ते जी। नमस्ते। आपका नाम बताइए। जीराबाई चौरागढ़ टेडवा। जीराबाई चौरागढ़ टेडवा टेडुआ से जी, डिस्ट गोंदर में आता है। और अम्मा जी, आपको क्या परेशानी थी? परेशानी सर हमको ये गंगाबाई नहीं नहीं, परेशानी क्या थी? परेशानी हाँ, ये हार्ट के साथ हार्ट की प्रॉब्लम हाँ। और आना फिर है तो दम खांसी दम श्वास। खांसी की प्रॉब्लम हाँ सर। और फिर उसके बाद में मुरियाद भी थी सर। हाँ, ये मुरियाद भी कम हुई सर। जी जी। तो नहीं, ये सब प्रॉब्लम थी आपको पहले हाँ से? सर। कितने सालों से? ये हो गई 1.5 साल हो गए। 1.5 साल से? हाँ सर। अच्छा। तो उसके बारे में हम रत्ना पार्की के पास गए। हाँ वहाँ से भी दवाई करे हमने। हाँ। वहाँ से भी आराम नहीं हुई। जी। फिर हम कौन से डॉक्टर के पास, पार्टी के डॉक्टर के पास गए थे। हाँ ओम डॉक्टर के पास। उसने हमको बोलेगा तुम कौन से डॉक्टर के पास जाओ, वहाँ से दवा करो। जी। तो वहाँ से भी दवा करे सर, तो उससे आराम तो हो गया सर। हाँ, फिर महीना 2 महीना फिर वो मतलब फिर जैसे कि वैसे? जैसा का वैसा सर दवा खाना। हाँ। आराम हो जाना फिर वैसी सर। ठीक है। फिर मैंने कही अब कैसे करेंगे भैया, मैंने कहा ऐसी कैसी परेशानी, गाँव की भी डॉक्टर भी सर गए। हाँ। मैंने कहा ऐसी कैसी परेशानी है, कैसे करेंगे। तो ये मेरे लड़का तुम्हारी इसके में जुड़े। तो अच्छा, उन्होंने फिर आप सर जी के माध्यम से हाँ आपने रेनाटस नोवा प्रोडक्ट लिए। हाँ सर। ये कब से खा रहे हो? ये हो गए सर 2.5 महीने। 2.5 महीना हाँ से? सर। तो इससे में मेरे को इससे क्या फायदा मिला आपको? इससे में सर ये दम खांसी और ये हार्ड, ये मुरियाद की कोम निकली थी सर, तो हाँ। उसके से भी मुरियाद के भी खून चालू था, वो भी कम हो गई सर। ये आँख में जोत मेरे कम थी, वो जोत भी आ गई सर। अरे क्या बात है। हाँ ना, ये हार्ट का सर ये सबसे हार्ट ज्यादा भी श्वास फूल हाँ। जाते हैं ना? ये खांसी दम लहाक ये भी अब हो रहा है कम हो पूरा। रहा है। हाँ। कितने महीने हो गए खा रहे ये हो? 2.5 महीने हो गए सर। 2.5 महीने खा रहे हैं अम्मा जी रेनाटस नोवा प्रोडक्ट। इनको चेस्ट में पेन था, हार्ट की प्रॉब्लम हाँ। और बवासीर की भी प्रॉब्लम, और क्या परेशानी थी? ये दम खांसी खांसी की प्रॉब्लम और आँखों में जोत भी आ गई सर। जोत भी आ गई। कम दिखता था क्या? हाँ सर, कम दिखे कम दिखता ये था और रेनाटस खाने से इनके आँखों में भी रोशनी जोत आ आई है गई। और बहुत अमेजिंग रिजल्ट आया है। मात्र 2.5 महीना हुआ है हाँ सर। और अभी चालू है सर। चालू है, रेनाटस है नोवा सर। चालू है। हाँ सर। और तो आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू सो मच। रॉकिंग रेनाटस।